بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا اچھا نہیں ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں اس یہاں سے کبھی ہم نے کنارہ نہ کیا پر تو نے بھی دل آزردہ ہمارا نہ کیا ہم نے تو جہنم کی بہت کی تدبیر پر میرے مولا تیری رحمت نے گوارا نہ کیا صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن علی ذلک لمن الشاہدین والشاکرین والحمدللہ رب العالمین حمد و ثنا اور درود و سلام تو بات اللہ تعالیٰ دا بے حد شکر ہے جن نے توفیق بخشی فضل فرمایا انعام فرمایا اور اسی اس بابرکت جگہ دے اندر بیٹھے میری دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ساڑھا بیٹھنا سننا سنانا قبول و منظور فرمائے بڑی سعادت ہے کہ اللہ نے سانو ایس دفعہ رمضان دے اندر پانچ جمعہ عطا فرماتے ہیں روح کائنات تے جمعہ جڑے افضل ترین دن دے اور اللہ نے اس رمضان دے اندر ماشاءاللہ پانچ جمعہ فرمائے یہ بھی اللہ دے فضل دی ایک نشانی ہے اللہ تبارک و تعالی سانو جمعات دی رمضان دے مہینے دی صحیح معنی دے اندر قدر کرن دی اللہ توفیق عطا فرمائے دوستو بھائیو بزرگو رمضان آیا اور پھر بغیر کسی احساس دے بڑی جلدی دے نال ساڑھے کو لوگ گزردہ چلا گیا اور آج تیسواں روزہ اسی رکھ چکے ہیں اگلی زندگی دے اندر نصیب دی بات ہے کنو اللہ رمضان عطا فرمائے کنو نہ عطا فرمائے دعا کرو اللہ سب دے اسے جو فرمائے رمضان دے اندر سعادت سب تو بڑی ہے کہ انسان اپنے گناہ مانو بخشوا اور پھر تی دن جڑے لائے نا تی دن اے او ٹریننگ سی جس ٹریننگ دے ٹائٹل تے اللہ پاک نے دسیا سی لعلکم تتقون ان دا عنوان ہی ایسی کہ اے ٹریننگ اے رمضان دا مہینہ
ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨੇਕ ਬਣ ਜਾਓ, ਮੁਤਕੀ ਬਣ ਜਾਓ, ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਬਣ ਜਾਓ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ 30 ਦਿਨਾਂ ਦਾ ਜਾਇਜ਼ਾ ਲੈਣਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਬਦਲੇ ਹਾਂ, ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਤਬਦੀਲੀ ਆਈ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਅਸੀਂ ਨੇਕ ਅਤੇ ਮੁਤਕੀ ਬਣੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਦੋਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਨਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਅਮਲ ਦਰਾਮਦ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਮਕਸਦ ਪੂਰਾ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਂਦਾ। ਤੋ ਪੂਰੇ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਉਂਦਾ, ਤੋ ਪੂਰੇ ਸਾਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਉਂਦਾ ਅਤੇ ਈਮਾਨ ਦੀ, ਨਮਾਜ਼ ਦੀ, ਰੋਜ਼ੇ ਦੀ, ਨੇਕੀ ਦੀ, ਤਿਲਾਵਤ ਦੀ, ਇਤਕਾਫ ਦੀ, ਤਕਵਾ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ, ਦਿਆਨਤਦਾਰੀ ਦੀ, ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਹਯਾਤ ਦੀ, ਲੜਾਈ ਤੋਂ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰੀ ਦੀ, ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਦੀ, ਹਰ ਬਾਤ ਦੀ ਅਸੀਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰਨੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਇਸ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦਾ ਮਕਸਦ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਤੇ, ਆਪਣੇ ਆਮਾਲ 'ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨਾ। ਕਰਾਂਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੋ ਇਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ, ਇਹ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਪੂਰਾ ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਨਜ਼ਰ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਦੋਸਤੋ, ਬਜ਼ੁਰਗੋ, 30 ਦਿਨ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਇਹ ਨੇਕੀਆਂ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੀਆਂ, ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਰਜ਼ਾ, ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਮਗਫਿਰਤ ਔਰ ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਇਹਨਾਂ ਮੋਮਿਨਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ 'ਤੇ, ਰੋਜ਼ੇਦਾਰਾਂ 'ਤੇ, ਇਬਾਦਤ ਗੁਜ਼ਾਰਾਂ 'ਤੇ ਫਰਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਦੁਆ ਕਰੋ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡੇ ਰੋਜ਼ੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ, ਸਾਡੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ, ਇਤਕਾਫ, ਸਿਆਮੋ, ਕਿਆਮ, ਸਹਿਰੀ, ਅਫਤਾਰੀ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਔਰ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ, ਸਦਕਾਤੋ ਖੈਰਾਤ ਔਰ ਸਦਕਾਤੇ ਫਿਤਰ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਸਾਰੇ ਕਬੂਲ ਫਰਮਾਏ। ਜਦੋਂ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਫਰਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਜਹੰਨਮ ਦੀ, ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਨੇ ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਰੁਕਾਵਟ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਜੰਨਤ ਦੇ ਦਾਖਲੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਰੁਕਾਵਟ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਉਹ ਚੀਜ਼ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਕਿਉਂ ਰਹੇ ਅਤੇ ਕਿਸ ਵਾਸਤੇ ਰਹੇ? ਅਸੀਂ ਜੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਈਏ, ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ 70-70 ਸਾਲ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਲੈ ਜਾਏ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਖੁਦ ਜਹੰਨਮੀ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਜੰਨਤ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੀਏ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਕਿਉਂ ਹੈ? ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਬੁਗਜ਼ੋ ਅਦਾਵਤ, ਕੀਨਾ, ਹਸਦ, ਦੁਸ਼ਮਣੀ, ਇਨਾ, ਤਕੱਬਰ, ਆਕੜ, ਗਰੂਰ, ਫਖਰ। ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਅਸੀਂ ਜੰਨਤ ਤੋਂ ਮਹਿਰੂਮ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ। ਰਮਜ਼ਾਨ ਦਾ ਮਹੀਨਾ ਔਰ ਫਿਰ ਇਹਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਔਰ ਫਿਰ ਲੈਲਤੁਲ ਕਦਰ, ਕੀਮਤੀ ਤਰੀਨ ਖਜ਼ਾਨੇ ਇਸ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹਰ ਸਾਡੇ ਗੁਨਾਹ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੰਜ ਜਨਾਬ ਕਲਮ ਫੇਰ ਦੇਣ, ਕੱਟ ਦੇਣ ਗੁਨਾਹਾਂ ਨੂੰ, ਹਰ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਏ, ਅਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਪੁੱਛਣ, ਅੱਲਾ ਆਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਭਰਾ ਨੇ ਨਾ, ਇਹ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦੇ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਲੜੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਸਾਫ ਨਹੀਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ? ਤੋ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ, ਉਨ ਜ਼ਰੂ ਇਲਾਹਾ ਜ਼ੈਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਹਾਲੇ ਪੈਂਡਿੰਗ ਰਹਿਣ ਦੇ। ਕੋਈ ਚਾਹੁੰਦਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਜੰਨਤ ਲਖੀਜਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦੀ ਪੱਕੀ ਹੋਣ ਲੱਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਇੱਕ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦੇਣ, ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ ਇਹ ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਬੋਲਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਲੜਾਈ 'ਚ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕੀਨਾ ਅਤੇ ਹਸਦ ਅਤੇ ਬੁਗਜ਼ ਲੈ ਕੇ, ਅਦਾਵਤ ਅਤੇ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਫਿਰਦੇ ਨੇ? ਅੱਲਾ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਵੀ ਚਲੋ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਜੋ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਤਿਆਰੀ ਸਾਰੀ ਕਰ ਲਈ ਮਗਫਿਰਤ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਹਕੀਕਤ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਇਹ ਗੁਨਾਹ ਐਡਾ ਵੱਡਾ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਨ ਜ਼ਰੂ ਇਲਾਹਾ ਜ਼ੈਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਇਵੇਂ ਹੀ ਛੱਡ ਦਿਓ ਜਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਆਪਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੁਲ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਹੁਣ ਦੱਸੋ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪਿਛਾਂ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਕਿ ਅਗਾਂ ਜੰਨਤ 'ਚ ਵੀ ਜਾਣਾ? ਅੱਜ ਮੈਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰਵਾਉਣਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਗਾਂ ਜੰਨਤ 'ਚ ਤੋੜ ਜਾਣਾ ਕਿ ਰਾਹ 'ਚ ਰਹਿ ਜਾਣਾ? ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਇਹ ਲੁਬੇ ਲਬਾਬ ਰਮਜ਼ਾਨ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਦਾ,
और लैलतुल कदर दी अफजलियत दा और जनाब जहन्नम तो आजादी दे परवानियां दा असी इस बात दा फैसला करना है कि अल्लाह सोनिया तू हर इबादत भी साड़ी कबूल करें, हर रोज़ा भी साड़ा कबूल करें, हर नेकी भी साड़ी कबूल करें, हर इतकाफ भी साड़ा कबूल करें, हर अमल छोटे तो छोटा भी तू कबूल कर लवे। ते एक आ दिल दा साड़ी है ना इनू कटन लगिया की होंदा पिया इंदे बदले मैनू जन्नत मिल जाए मैनू जहन्नम। तो जुमे का खुलासा यही तुसी ज़हन च रखना है। हट के गल इत्थे ही आनी है। इस वास्ते मैं जड़ियाँ आयतां तुसा अहबाब के सामने पढ़ियां इन्हां दे अंदर भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यही दस्सिया कि जन्नत अंदर रहिंदा कौन है ते जन्नत अंदर जांदा कौन है, जन्नत का वारस कौन है ते जन्नत वालियां दी खूबी की है, जन्नत के अंदर आपस मिल के कट्ठियां रहन दी खुशी खुश खुश रहन दी मिल मिल के रहन दी हस हस के रहन दी आखिर वो कि गल है जी राज बन गई है। उस राज नूं मैं तुहाडे सामने दसना कि जन्नत के अंदर लड़ाई क्यों नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल मुत्तकीन फी जन्नातिन व उयून उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन। अल्लाह फरमांदे ने जन्नतियां नू जन्तियो जन्नात दे अंदर बागात दे अंदर दाखिल हो जाओ, बहिश्त दे अंदर दाखिल हो जाओ। अल्लाह किवें फरमाया मुत्तकी नहीं जे मुत्ते परहेजगार जो जे परहेजगार बन के आए हो हुण तुहाडे लई जनता ने अल्लाह फिर किवें जन्नत जाना है। फरमाया उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन। सलामती नाल जन्नत दाखिल होना है ते अमन की हालत जन्नत दाखिल होना अमन सब गुस्से गिले शिकवे शिकायतां दूर कोई डर नहीं कोई खौफ नहीं कोई परेशानी नहीं कोई टेंशन नहीं कोई रुकावट नहीं इंज जन्नत के अंदर दाखिल होना है। ते अल्लाह सोनिया जन्नत के अंदर फिर किवें रहना है। फरमाया जन्नत के अंदर सुकून ही सुकून है, जन्नत के अंदर अमन ही अमन है, जन्नत के अंदर राहत ही राहत है, जन्नत के अंदर मौजा ही मौजा ने, जन्नत अंदर दुश्मनी कोई नहीं, जन्नत अंदर शिकवे कोई नहीं, जन्नत अंदर शिकायतां कोई नहीं, जन्नत अंदर टेंशन कोई नहीं, जन्नत अंदर थकावट कोई नहीं, जन्नत अंदर मुशक्कत कोई नहीं, जन्नत के अंदर दिक्कत कोई नहीं, सुकून ही सुकून है। अल्लाह क्यों फरमाया वा नज़ाना माफी सुदूरी हिम मिन गिल्लिन। इस वास्ते कि टेंशन जी ना सब तो ज्यादा एक दूजे के दुखों की वजह तो आती, कोई औलाद तो दुखी दुखी है, कोई भरावान तो दुखी है, कोई भैणा तो दुखी है, कोई मामलात तो दुखी है, कोई हालात तो दुखी है, कोई मामलात तो दुखी है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते ने इन सारिया चीज़ों की वजह एक ही शह बनती है हसद ते बुगज़ ते अदावत ते दुश्मनी ते इनाह ते कीना, इंदे कोल बहुता क्यों है ते मेरे कोल थोड़ा क्यों, कई को वाद हों फिर भी असद करते हैं भी आ जी नेमत इनू मिल गई ना इनू मिलनी नहीं चाहिए सी, आपदे आप बड़ा अहल समझदा नेमत का तो अगले अहल नहीं समझदा नेमत का। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते ने इस वजह तो थकावट होंगी है दिक्कत होंगी है परेशानी होंगी है एवें मत्थे चढ़ाई रखते हैं मूड ऑफ रखते हैं इन वजह तो असी जन्नत ये चीज़ नेड़े आवन ही नहीं देनी। वो केड़ी चीज़ है फरमाया वा नज़ाना माफी सुदूरी हिम मिन गिल्लिन। सीनिया दे विच्चों कीने हसद ते बुगज अदावत ते दुश्मनी असी जंतियां विच्चों कढ देनी है। जन्नत दे विच किन्ने जाना है जिंदे सीने च हसद ते बुगज कोई नहीं दुश्मनी अदावत कोई नहीं कीना नहीं हैगा हसद एक दूजे दे खिलाफ बगावत नहीं है ये क्यों ने ये जन्नत के अंदर जाने वाले। फरमाया जदों सीनिया दे विच्चों बुगज निकल गए कीने निकल गए हसद निकल गए दुश्मनी निकल गई फिर की बन जाएंगे। फरमाया इखवानन भाई भाई बन गए सलूक हो गए सलूक सुलह हो गई सुलह आपस के अंदर कट्ठे रहन दा राज ही है वे कि सीने साफ किते जान दुनिया ते भी सुकून असी चाहते हैं ना कि भाई मेरा घर तो जन्नत वर्गा
या बंदे कहते मैं चाहना कि मेरा घर जन्नत बन जाए। मियाँ बीवी का सलूक, भैणा भरावां का सलूक, माँ बाप का सलूक, एक दूजे के हकूक का ख्याल, हर चीज़ जो दुनिया से असं चाहते हैं कि जन्नत बन जाए उनके वास्ते की करना पैंदा, सहना पैंदा, दुखों कुर्बानियां देनिया पैंदियां ने, खर्चे करने पैंदे ने, माल खर्च करने पैंदे ने, बर्दाश्त करनी पैंदी है, सबर करने पैंदे ने, सुलह रखनी पैंदी है। कोई किसी दे नाल उच्ची नहीं बोलता, वड्डियां अगे सिर झुकाने पैंदे ने ते छोटियां दे सिरा ते हाथ रखने पैंदे ने, फिर भाईचारे कायम हुंदे ने, घरां दी आबादी ते जन्नत बनन दा राज जदों ए वे ते अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फिर जन्नत दी वी तां इहो खूबी दसी है ना, फरमाया जदों सीनियां दे विचों दुश्मनियां ही निकल गईयां ते फिर आपे ही इखवानन पाई पाई बन जाणगे अला सुरुरिम मुतकाबिलीन। पलगां दे उत्ते ना, पलगां दे उत्ते तकिए ला के ते आमने सामने बैठे बहना चाहते हो कि नहीं, कि एक दूजे की कुर्सी नहीं चंगी लगती, एक दूजे का घर ही नहीं सानू चंगा लगता, इन्हें टैला ला क्यों लिया, इन्हें घर च बैठ कितों एडा सोना आ गया, इनू रिश्ता एडा सोना चंगा कितों लभ गया, ये साड़ नहीं मुकते। अल्लाह फरमाते ने जदों जन्नत के अंदर यह चीज़ असी होनी नहीं देनी तो इया एक दूजे तो इंज सुना प्यार मुहब्बत वारदे हुए खुशियां कुर्बान करते हुए खुश खुश आवणगे और सारिया कोल इक्को जे पलंग ते इक्को जे तकिए ते आमने सामने इन्हां नूं डेरे डंडे वाले बना के ना अल्लाह पाक ने पूरी शानो शौकत दे नाल सामने बिठा दे। अल्लाह सोहणिया फिर फरमाया ला यमस्सुहुम फीहा नसबुन, थकावट ही नहीं होनी, सुबह दे बैठे ने तिना घंटिया दे बैठे ने, पंजा घंटिया दे बैठे ने, अल्लाह पाक ने निजाम ही जन्नत ऐसा बना देना, फरमाया थकावट भी कोई नहीं, परेशानी भी कोई नहीं, उकताहट भी कोई नहीं, खुश ही रहना है। असी एक मिनट दो मिनट नहीं काट दे, सके पुत्र सकियां भैणा भरावां मिलन जाते ने, अल्लाह माफ कर जो दी हम मोटरसाइकिल आईए ना वो जो रात रेंदे से उन्होंने भी नहीं रेंदे, और किसी व्याह से नहीं असं रल मिल के बहते तो अगे पिछे की जाना किसी को। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते ने इन्हों एक दूजे तो उकताहट हो जाती सी, थकावट हो जाती सी दुनिया च, ये चीज़ ही असी पहले सब तो दुनिया के ये जड़ी खराब करने वाली चीज़ है ना जन्नत का माहौल, सब तो पहले असी सीने च ये कट लिया, इन्हें बंदा थकता है, इन्हें बुढ़ा होता बंदा दुखा परेशानियां, एक दूजे तो अक के तंग होके एक दूजे तो जनाब बेजार हो। ला यमस्सुहुम फीहा नसब, कोई थकावट नहीं, कोई किसी किस्म की परेशानी नहीं, उत्ता हटता वमा हुम मिनहा बिमुखरजीन, और ना ही असी इन्हों जन्नत चो कढ़ना, और डर भी कोई नहीं, डर भी कोई नहीं बाहर निकलन दा। इस वास्ते मेरे भाइयों ऐसा माहौल बनाओ, ऐसे रमजान के अंदर बनाओ, अजे रात अज शाम होनी जे अल्लाह पाक दियां आजादियां दे परवाने, जहन्नम तो आजादी दे परवाने, जन्नत दे परवाने अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सानू देने ने, कुछ दे दिते ने, खुश नसीब होणगे ओ जिन्हां ने इत्थे जींदियां जागदियां अपना नाम जन्नतियां दी लिस्ट च लिखवा लिया, सारयां दी बख्शिश होगी तो फिर कामयाबी जे, वरना लटके लटकाए रह जाओगे, भुखे प्यासे रह जाओगे। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रुपा साइमिन, कई रोजेदार बदनसीब इस किस्म के होंगे जिन्हां नूं सवाए भुखा रहन दे सवाए प्यासे रहन दे कुछ भी नहीं लभना, कुछ भी नहीं लभना मेरे भाइयो। इस वास्ते असी इस तरह का रोजेदार नहीं बनना, इस तरह का भाई मुसलमान मोमन नहीं बनना, इस तरह का मुसलमान मोमन बनना है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन साढ़े रोने नू वेख के, साढ़े गिड़गिड़ाने नू वेख के, साड़ी आजजी नू वेख के, साढ़े तकवे परहेजगारी नू वेख के अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा देन इन्हां सारिआं नू बख्श दिओ यार, इन्हां सारिआं नू बख्श दिओ। मजदूरियां मिलनियां ने मजदूरियां, तो मजदूरियां च यह ना हो कि थोड़ी जी उजरत हो जाए बाकी लिखा भी आह भी गलती की सो, आह भी गलती की सो, आह भी गलती की सो, इतने भी डंडी मारी सो, इतने भी दात धोखा कर गए, इतने आ कर गए इनकी वजह से इनकी नेकी जाया होगी, इतने ने आह काम किया इनकी वजह से इनकी नेकी जाया, ना पल्ले ही कुछ ना पवे।
ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੇ ਫਰਾਡ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀਆਂ ਤਬਾਹਕਾਰੀਆਂ ਇਹ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦੀਆਂ ਹਲਾਕਤਾਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਜਨਾਬ ਗਾਰਤ ਕਰ ਦੇਣਾ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਰੁਸਵਾ ਕਰ ਦੇਣਾ ਮਾਯੂਸ ਕਰ ਦੇਣਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇਕੀਆਂ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਇਸ ਬਣਦੀਆਂ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਨਾ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦਿਲ ਜਿੱਤ ਵੀ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਨਿੱਕੀ ਜੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਐਡੇ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਫੱਟ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤੇ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਦੋਸਤੀ ਹੋਈ ਸੀ ਨਾ ਤੇ ਦੋਸਤੀ ਰਹਿ ਸਨ ਤੇ ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਸਿਰ 'ਚ ਕੁਹਾੜੀ ਮਾਰ ਸਿਰ 'ਚ ਕੁਹਾੜੀ ਮਾਰੀ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਗਏ ਅੱਲਾਹ ਅਕਬਰ ਕੁਝ ਦੇਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਉਹਨੇ ਹਾਂ ਵੇਖਾਂ ਕੁਹਾੜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫੱਟ ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਮੈਨੂੰ ਸੱਟ ਲਾਈ ਸੀ ਭਲਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਮੁੱਕ ਗਈ ਉਹਨੇ ਉਹ ਤਾਂ ਫੱਟ ਫੁੱਟ ਮਿਲ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜ਼ਖਮ ਬਚ ਗਿਆ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜ਼ਖਮ ਤਾਂ ਬਚ ਗਿਆ ਪਰ ਤੂੰ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਉਦੋਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਹਾਲੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਉਪਲੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਫੱਟ ਟੋਪੀਆਂ ਸੀਤੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਫੱਟ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਸੀਂਦੇ ਨਹੀਂ ਫੱਟ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਸੀਨੇ ਪੈਣਗੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੁੱਖ ਨੇ ਨਾ ਸੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਮਾਲ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਕਲਮ ਦੀ ਮਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਨਾਬ ਪਟਵਾਰ ਦੀ ਮਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਹ ਜਨਾਬ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਮਾਰ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਐਮ ਪੀ ਐਮ ਐਨ ਏ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਰ ਦੇ ਕੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਹੜਪ ਪਲਾਟ ਹੜਪ ਜਨਾਬ ਜਾਇਦਾਦਾਂ ਹੜਪ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਤੱਕ ਖਾ ਗਏ ਇਹ ਵਜ੍ਹਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਰਮਜ਼ਾਨ ਤੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਰ ਗੁਨਾਹਾਂ ਤੋਂ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਸਾਨੂੰ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਸਕੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਖਤਮ ਕਰੋ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਰੁਕਾਵਟ ਨਹੀਂ ਪਾਉਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਨਾ ਉਮੀਦੀ ਨਹੀਂ ਦਿਲਾ ਰਿਹਾ ਪਰ ਮੈਂ ਉਹ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਦੱਸ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜੁਰਮ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਇਹ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤ ਭਾਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕੱਢ ਦੇ ਆਕੜਾ ਤਕੱਬਰ ਗਰੂਰ ਅੱਜ ਆਖਰੀ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇੱਥੇ ਜੁਮੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਿਆ ਮੇਰੀ ਤੁਹਾਡੀ ਅੱਲਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਫਰਮਾ ਦੇ ਨੀਵੇਂ ਨੂੰ ਫਲ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਗੱਲ ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਣੇ ਉੱਚੇ ਰੁੱਖੀ ਸਰੂ ਦੇ ਬੂਟੇ ਤੇ ਬਿਨ ਫਲ ਰਹਿਣ ਨੁਮਾਣੇ ਓ ਆਜਜ਼ ਮਹਿੰਦੀ ਰਗੜੇ ਸਹਿੰਦੀ ਕਿਉਂ ਜੀ ਪੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਲਾਇਆ ਉਹਨੂੰ ਰਗੜਦੇ ਨੇ ਬਰੀਕ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਘੋਲ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵਿਚਾਰੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਆਜਜ਼ ਮਹਿੰਦੀ ਰਗੜੇ ਸਹਿੰਦੀ ਤੇ ਤਲੀਆਂ ਤੇ ਚੜ ਬੈਂਦੀ ਤੇ ਤਨ ਮਨ ਚੀਰ ਚਰਾ ਕੇ ਕੰਗੀ ਤੇ ਜਾ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਵਿੱਚ ਵਹਿੰਦੀ ਬਈ ਸਬਰ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਪੈਗਾ ਨਾ ਫਿਰ ਦੁੱਖ ਤਾਂ ਸਹਿਣੇ ਪੈਣਗੇ ਐਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇਮਤਿਹਾਨ ਗਾਰ ਜੀ ਇਹ ਦੁਨੀਆਂ ਜੀ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦੀ ਥਾਂ ਹੈ ਅਤੇ ਨਾਲੇ ਲੜਦੇ ਫਿਰਦੇ ਜੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਹੈਗਾ ਜੀ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੈ ਇਸ ਇਮਤਿਹਾਨ ਨੂੰ ਫਿਰ ਹੱਲ ਕਰ ਇਹਨੂੰ ਸਭ ਇਹਨੂੰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰ ਇਸ ਇਮਤਿਹਾਨ ਦਾ ਕਾਮਯਾਬੀ ਦਾ ਰਾਜ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੱਥੇ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਸਹਿ ਗਏ ਨਾ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਬਸ਼ਿਰ ਸਾਬਰੀਨ ਇਹਨਾਂ ਸਬਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਬਸ਼ਾਰਤ ਦੇ ਇਹ ਹੀ ਤਾਂ ਕਰਨਾ ਇੱਥੇ ਅਸੀਂ ਆਣੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸੁਖੀ ਰਹੀਏ ਕੋਈ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਆਵੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਮੈਲੀ ਅੱਖ ਨਾਲ ਦੇਖੇ ਹੈ ਸਿਰ ਪਾੜ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਂ ਫੈਰ ਮਾਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਂ ਯੇ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਂ ਵੋ ਕਰ ਦਿਆਂਗਾ ਮੈਨੂੰ ਦਾਟਾਂ 'ਚ ਘਸੀਟ ਲੈ ਤੂੰ ਘਸੀਟ ਲੈ ਫਿਰ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਨੇ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਜੰਨਤ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਭਾਵੇਂ ਹਰ ਸਾਲ ਰੋਜ਼ੇ ਰੱਖੀ ਜਾ ਸਦਕਾ ਤੋਂ ਖੈਰਾਤ ਕੀਤੀ ਜਾ ਜੇ ਜੰਨਤ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਫਿਰ ਕੱਢ ਸੀਨੇ 'ਚੋਂ ਬੁਗਸ ਕੱਢ ਦੁਸ਼ਮਣੀਆਂ ਕੱਢ ਅਦਾਵਤਾਂ ਕੱਢ ਦੇ ਸਾੜ ਕੱਢ ਦੇ ਹਸਦ ਕੱਢ ਦੇ ਸਾਰੀ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿੰਨੀਆਂ ਅਦਾਵਤਾਂ ਨੇ ਸਭ ਖਤਮ ਕਰ ਦੇ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਜੀਂਦੇ ਜਾਗਦੇ ਨੂੰ ਇੱਕੋ ਦਿਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਮਤ ਦੇ ਕਲਮ ਫੇਰ ਕੇ ਜੰਨਤ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ ਬਣਾ ਦੇ ਆਜਜ਼ ਟੋਪੀ ਸੀਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਲੀਰਾਂ ਲੀਰਾਂ ਫਿਰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਐਨ ਮੁਕਾਮ ਬਣਾਵੇ ਕਿਉਂ ਜੀ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਮੁਕਾਮ ਬਣਦਾ ਫਿਰ ਸਿਰ 'ਤੇ ਐਨ ਮੁਕਾਮ ਬਣਾਵੇ ਉਹ ਪੀਰ ਫਕੀਰ ਅਮੀਰਾਂ
ते असी की करने आ? थोड़ी गलों पांबड़ मचे हो, गल तो सी एक बोटी दी, हैं गल सी एक बोटी दी। वो यार तेरे भरा दा विआह रख्या से उन्हें पुत्र दा धी दा, वो किसी दोस्त नूं मिलदा पिया है, एक बंदे दे सामने छे बंदे आ गए, छेवें जानन वाले ने, छेवें प्यार वाले ने, छेवें चाहण वाले ने और छेवें मुहब्बत वाले ने। जे तेनू वो नहीं सहन सकिया, नहीं वेख सकिया, मिलन दे विच उहनू पहल कर गया, ते तू इन्हीं को गल तो गुस्सा कर गया। जे प्लेट उहने उहदे सामने पहले रख दित्ती है ते की हो गया यार? एक बोटी वो जी पानी नहीं सी पुछया इन्हें, मैं बूहे दे तो मैं गया, इन्हें जी उन्हों पहले फलाने फलाने नू ज्यादा अहमियत दी है, साढ़े तो इन्हें जनाब वेखना भी बर्दाश्त नहीं किया। निकी निकी गल, थोड़ी गलों पांबड़ मचया। पांबड़ क्यों बनिया सी भला? एक ईद लंघ गई सी, दूजी भी लंघ गई सी, तीजी भी लंघ गई सी, ना गवांढ़ियों नूं एहसास होया इन्हां दी सुलह करवा दईए, ना मुहल्लेदारां नूं एहसास होया इन्हां दी सुलह करवा दईए, ना बाकी रिश्तेदारां नूं तौफीक मिली इन्हां दी सुलह करवा दईए। गल तां एडी है कोई नहीं, बच्चियां दी गल है, बच्चियां च खत्म करवा दईए, वड्डियां तां ना भाई ना, साडा तां जीवन मरन मुक्या है, जीवन मरन। निक्की जी गल, थोड़ी गलों पांबड़ मचया ते आग लगी खिलवाड़े, हाय अफसोस जुबान न माणी ओए कितने मुल्क उजाड़े। तबाहियां लै जितर नु खुल दी जांदी ना, तबाहियां ला दी जांदी, इत्थों निकलदा बुगस, इत्थों निकलदा बुगस। कहिंदे ने पूरा जिसम एक दुकान है, पूरा जिसम एक दुकान है, उस दुकान का ताला की है? ऐ जुबान, ये ताला खुलदा है ना ताला, तो फिर सारी दुकान का अंदरों पता लग जाता है। इस वास्ते तालियां नूं भाई ठीक करो, इनू सही खोलिया करो, इनू प्यार नाल खोलिया करो, वगरना सारे काम धर्म बरम, सारे निजाम धर्म बरम, सब परेशानियां ही परेशानियां ने। इस वास्ते जुबान नूं सही खोलिया करो, ये ना हो भी कुत्ता अग ला के ते आप कंध ते चढ़ जाए। यार तौफीक, एक गलती हो ही गई है, तेरे हथों ही हो गई है, मेरे हथों हो गई है, तो चलो कम से कम छे महीने बतेरे ने यार करा दे सुलह, तो बतेरे ने यार, तीन महीने बतेरे ने, ते नहीं ना शर्म आती? ते आ फिर मेरे पाक पैगंबर दी शर्तां सुन। मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला तकातहू, ना तोड़िया करो रिश्ते, ना तोड़िया करो, ना तलक तोड़िया करो। फरमाया ला तदाबरू, मुंह ना फेरिया करो एक दूजे तो, ला तबाग़ज़ू वला तदाबरू, गुस्सा ना रखिया करो, गुस्सा ना रखिया करो, रिश्तेदारियां ना तोड़िया करो, कंड ना करिया करो एक दूजे नूं, कंड ना करिया करो, ताल्लुक ना तोड़िया करो। ते फिर वला तहासदू, एक दूजे तो हसद ना करिया करो। एक इंदी तालीम है मेरे पैगंबर दी। अगली गल सुनो, फरमाया ला यहिल्लु लि मुस्लिमिन, किसे मुसलमान नो ए इजाजत नहीं, किसे मुसलमान ले ला यहिल्लु ए हलाल नहीं, किसे मुसलमान ले ए हलाल ही नहीं। केड़ा अल्लाह यह जुरा अखाहू फू का सलासिन, किसे मुसलमान ते गल हलाल ही नहीं कि आपदे भरा नूं तीन दिन तो ज्यादा छड़ दे। हुण दसो जिहड़ा तीन दिन तो अगां जांदा है, वह क्या अपने आप नूं उम्मती समझदा? वह यह समझदा भी मैनूं अल्लाह दे रसूल आपदे हथ नाल हौज़े कौसर दा पानी पिलाणगे? वह की समझदा भी अल्लाह दे रसूल मेरी सिफारिश करनगे? और तू नबी का एहतराम तो किया नहीं, नबीए पाक का अदब तो किया नहीं, उन्होंने गल तो मनी नहीं, तो उम्मती होने दावे तेरे की कर दी? मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन बंदे ने तीन जिन्हों की नमाज कन्ना तो उतां नहीं जाती। इतने बड़ी सोहनी पग कपड़े बड़े सोहने ने, दाड़ी में तेल छिल लाया, नमाज बड़ी सोहनी पढ़ता, सारे महल्लेदार आते हैं नमाज ही बड़ा सोहना, पंजा टाइमां दा नमाजी है। मेरे नबी फरमा रहे ने इंदी नमाज इंदे कन्ना तो उतां नहीं जाती। एक बंदा
अल अब्दुल आबिक नस्या भज्या होया चोरी नाराजगी नाल नौकर नस्या भज्या गुलाम और दूसरी वो बीबी अल्लाह जड़ी आप दे खामद नाल आप ही रुसी है ते उन्हें नाराज किया सू एक रात उनकी नाराजगी च गुजार ली सू सुबह उठ के तजद भी पढ़ी जाए ना फिर उतो फर्जा की फजर भी पढ़ी जाए अल्लाह आंदा तेरी नमाज तेरे कन्ना तो उतानी जानी ते तीसरा ओ इमाम हुक्मरान या मस्जिद दा इमाम व इमाम कौमिन व हुम लहु कारिहून ओ इमाम ओ हुक्मरान जिंदी रियाया जिंदी अवाम जिंदे मुक्तदी उन्दे तो नाराज होवां उन्दी भी नमाज करना तो उतानी जानी उतानी जानी हजरात कम बड़े औखे ने और अबू दाऊद की रिवायत दो चीज़ां उतलियां तीसरी चीज अबू दाऊद च किवें आंदी है फरमाया वा आखावानी मुतसारी मानी और दूजे लफ्जा च ने इंज भी पढ़ सकने मुतसादी मानी दाल ना रे नाल भी दाल नाल भी वा आखावानी मुतसादी मानी ओ भी दो भरा ओ भी दो सके भरा ते गुआंढी भरा ते मुसलमान भरा वाखवानी मुतसादी मानी जेड़े आपस में लड़े हुए ने इन्हां दी नमाज भी कन्ना तो उतां नहीं जानी मैनू ना सख्त आख्या जी मैं अपने नबी दी हदीस सुना रहा वरना मैं चाहना कि तुसी सारे मेरे नाल रल के हुणे जन्नत चले जाओ पर मैं एक रुकावट जिहड़ी अल्लाह दे नबी ने दसी है ना वह मैं तुहाडे सामने रख रहा ओ यारो काम एडे औखे भी नहीं है बस पहल कर छड़ दे गुस्से की सब गिले छड़ दे आज शाम तेरी नाराजगी च ना पवे आज शाम तू जन्नत तो महरूम नहीं रहना आज शाम नु तू उस लिस्ट दे विच नहीं रहना जिस लिस्ट दे जहन्नमिया दे नाम लिखे निकल जाना उंदे चों शामों पहले पहले सुलह कर ली सुलह मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दो लड़े हुए मुसलमान भरा जो आपस में मिलते हैं ना जेड़ा पहल करता है ओ ते जेड़ा रुसिया सी ओ भी अगर गुनाहों छाड़ दिंदा गलतियां नु माफ करके सीने नाल सीना ला लैंदा ना एक तो अल्लाह ताला उन्हां दोनों वेख के मुस्करा पैंदा ते खुश हो जांदा दूसरा मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमांदे ने अल्लाह रब्बुल आलमीन इन्हां दोवां दे गुनाहों नु माफ कर दिंदा ओ कुछ करना जे कि नहीं एवें नहीं मैं सिर खपा रहा मैं चाहना कि आप सारे बख्शे जाइए मैं चाहना आप उड़े सारे जंतियाँ लिखे जाइए आप जिन्हें की दुआ करिए खुतबे च दुआ करिए तो अल्लाह ताला फरमान यार तुसी तो पहले दिल साफ किए ने यह खूबी तो मेरे जंतियाँ की खूबी है कि एक दूजे के बारे बुरा सोचते ही नहीं एक दूजे को गलत समझते ही नहीं एक दूजे को प्यार करते ने सीने खुले ने और जनाब चेहरे कुशादा ने और इस तरह भज भज के जफियां पा रहे हैं जिवें जिगरी यार होंगे ने यह खूबी थोड़े च आ गई है मैं तो थोड़े गुना उदो ही माफ कर दिता सी जो ये गल सुन के तुसी गुस्सा सटिया सटना जे कि नहीं सटांगे इंशाअल्लाह सटांगे मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंतियां दी गल बीबियां दी गल बंदियां दी गल मेरे पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बुखारी शरीफ दी हदीस जन्नत दे अंदर जिहड़ी पहली जमात जानी है जन्नत के अंदर जड़ी पहली जमात जानी है पहला ग्रुप जाना है पहला जड़ा टोला जाना है जन्नत के अंदर फरमाया सूरतुन कल कमरी लैलतल बदरी उन्होंने चेहरे चौदवी दे चन की तरह चमक रहे होंगे वल्लज़ीना ला सारीहिम ते ओ लोग जड़े उन्हों तो बाद जन्नत में जाएंगे जड़े उन्हों तो बाद जन्नत में जाएंगे उन्हों के चेहरे कौकबुन दुर्री उन फिसमा इवें चमक रहे होंगे जिमें रात रू सितारे आसमान ते चमकते हैं अगली गल सुनी जी मेरे पाक पैगंबर सल्लम ने फरमाया जदों जन्नत चले जाएंगे ना इन सारे दे दिल एक हो जाएंगे सारे दे दिल एक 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 हो जाएंगे दिल एक दिल च एक ही ख्याल रहता इस तरह के भरा बनो इंशाल्लाह बख्शिश उस तो बाद जो दिल एक बन जाता ना एक पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला तहासुदुन
वला तबागुज़ुन इन्हां जंतियां दे दिल जदों एक बन जाणगे इन्हां दे दिलां च हसद भी नहीं होएगा इन्हां दे दिलां च बुगज़ भी नहीं होएगा। ऐ ऐ इक मुसीबत है जिहड़ी हर काम नूं रोक दे, ऐ इक मुसीबत है। ये खत्म होगी ना इंशाल्लाह, तो जिवें यूसुफ दे भरा आपस में इकट्ठे हो सकते हैं और भरा यूसुफ नूं माफिया मंग के राजी कर सकते हैं। अल्लाह ताला दे पैगंबर यूसुफ ने तो उदों यही गल दसी सी ना, अबू जी कदों दे पिंड चों मैं आया, अल्लाह अकबर, मिम्बा दी अन्नज़ग शैतान बैनी व बैना इखवती, ए शैतान ने ना मेरे ते मेरे भरावां दे दिल च ना ओ अदावत दुश्मनी भर दिती सी ना, ओ झगड़ा भर दिता सी। अबू जी इस वजह तो असीं इन्नी दूर रहे एक दूजे तो, हसद ते बुगज लै डुबदा, हसद ते बुगज इंसान नूं तबाह बर्बाद कर देंदा, हसद ते बुगज जन्नत तो दूर करदा, हसद ते बुगज जहन्नम दे नेड़े करदा, हसद ते बुगज पुआड़े पा दिंदा पुआड़े। थोड़ी गलों पांबड़ मचया ते अग लगी खिलवाड़े, हाय अफसोस जुबान नुमानी और कितने मुल्क उजाड़े, इया जुबान फसाद मचावे ते सख्त जुदाइयां पावे, इया जुबान नुमानी हो के। अच्छा अच्छा ओ छड़ यार, ये भी कोई गल है, इधर आ, अई सीने लाया ते नेड़े कीता कछवे लिया ते कछवे लै के ना सिर ते हाथ फेर के ना इंज सीने ना ला लैंदा, उदों भी तो इया जुबान ही होंदी, इया अफसोस, हाय अफसोस जुबान नुमाड़ी कितने मुल्क उजाड़े, इया जुबान फसाद मचावे ते सख्त जुदाइयां पावे, इया जुबान नुमानी हो के, नुमानी हो के। हो गया हुण शरीफ है, नेक हो गया, ख्याल आ गया, भरा का ख्याल आ गया, भैन का ख्याल आ गया, और रिश्ते बचपन वाली मोहब्बत प्यार याद आ गए, फिर की करदा, इया जुबान नुमानी हो के ते रुसिया यार मनावे। आज जुमे तो बाद जफी किन्ने किन्ने पाड़ी, अज जुमे तो बाद आपस के अंदर जेड़े कोई माड़ा मोटा शिकवा शिकायत, कोई गिला, किसी किस्म की लड़ाई फसाद, कोई किसी किस्म की अदावत, कोई चपकलश, कोई मूँह मारी, कोई किसी किस्म की लड़ाई, कोई किसी किस्म की किनू कहते ने बदगुमानी, लफ सुने बदगुमानी, ना इनू पता ना उन्होंने पता, उन्हें उन्दे कन्न भर दिते, उधर उन्दे कन्न भर दिते, ये आपस की है बदगुमानी। इन्हां दोवां नूं खत्म करके, इन्हां परेशानियां नूं खत्म करके, इन्हां बुराइयां नूं खत्म करके, हुणे जुमे तो बाद शाम पैण तो पहले पहले ते असर दी नमाज दी कबूलियत वाली उस लिस्ट दे विच आण वास्ते जफियां आपस विच कौन कौन पाएगा, हथ खड़े कर दिओ जरा, अगर कोई किसी ना किसी है ना, कोई ना कोई तो है भी, मेरा तो वैसे कोई भी नहीं अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन अगर कोई मियाँ बीवी का कोई झगड़ा, कोई भैन भरा का झगड़ा, कोई आपस गली महल्ले के अंदर कोई गवाड़ मत्थे, कोई किसी किस्म का है ना कोई शिकवा शिकायत, असर तो पहले पहले अज आप माफ़ी मंग लेनी है, शाम में जो अफतारी का टाइम आना ना, अल्लाह फरमाते रहे इन्हों की मैं मजदूरी भी पूरी देनी है, इन्हें मैं सारे एक भी नहीं पिछा रखना, मैं सारे जन्नत दाखिल कर देना। कोई आना जे कि नहीं इंशाला, कोई जुमे का मुल पाओगे कि नहीं, ओ विच जन्नतां दे अजब नजारे होणगे, रब दियां रहमतां दे चल ते फवारे होणगे, जे लैणे जे ते मैं गल करना चाहना वा, रब दियां रहमतां दे चल ते फवारे होणगे, हमेशा रहण वाली भई जवानी होवेगी ते पुजी हुई मच्छी दी मेहमानी होवेगी, जैके मच्छी दे लजीज ते करारे होणगे, विच जन्नतां अजब नजारे होंगे, सोने चांदी दियां इट्टां दे महल होंगे, खांदे वन सवन्ने उत्थे फल होंगे, ते कस्तूरियां दे लगे विच गारे होंगे, रब दियां रहमतां दे चल दे फवारे होंगे, ते किड्डा सोहना समा पुर बहार होवेगा जदों अल्लाह पाक दा दीदार होवेगा।
नसीब कर दे अल्लाह सोने सानू सारे नसीब कर दे। वो किड्डा सोना समा मुड़ बहार होवेगा जदों अल्लाह पाक दा दीदार होवेगा ते खुश उथे मोमन लोकी सारे होणगे विच जन्नतां दे अजब नज़ारे होणगे। काम एडा औखा कोई मेरे नबी ने फरमाया जिहड़ी औरत आपदियां नमाज़ां पूरियां रखदी रोजे पूरे रख दी खामन दी फरमा बरदारी कर दी है ते आप दी इज्जत दी हिफाजत कर दी है मेरे नबी ने फरमाया जन्नत दे अठा दरवाजियां चो जिंदे चो चावे दाखल। मेरे नबी जन्नत दी औरतों की गल सुना रहे ने उम्मे सलमा रदी अल्लाह तआला अन्हा पूछ रही ने हुजूर अनिसा उ दुनिया अफजल अम निसा उ अहल जन्ना ये जन्नत दियाँ औरतां अफजल होणगियां कि जन्नत दियाँ हूरां अफजल होणगियां। मेरे पाक नबी ने फरमाया ये जिहड़ियां दुनिया ते बीवियां ना जन्नत दियाँ औरतां ये उन्हां हूरां नालों भी अफजल। टाइम खत्म हो चुका लेकिन मैं आखिरी गल कर रहा पाक पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे सलमा पुछदियां ने हजूर किवें फरमाया भी सलात हिन्ना सुनो लफज ज़ियाउल कुरान तफसीर पढ़ो फरमाया भी सलात हिन्ना व सियाम हिन्ना व इबादत हिन्ना एवें नहीं तुहाडे तो पहले उठ के आटे गुन के रोटियां पका रही ने यह जनाब रोज़ा भी रखी खड़िया ने तुहाडे नाल यह कुरान भी तुहाडे नाल पढ़ी जांदियां ने यह नमाजा भी तुहाडे नाल ही पढ़ी जांदियां ने इतकाफ भी तुहाडे नाल कीती जांदियां ने यह सवाब का जरिया की है जनता दियां हूरतां हूरा तो अफजल होने की वजह की है फरमाया आप दियां नमाजा की वजह तो आप दियां रोज़िया की वजह तो आप दी इबादत की वजह तो अल्लाह इन्हां नूं जन्नत दियां हूरा तो भी अफजल बना छड़ दिया। आम ना समझा करो नेकियां अल्लाह ताला सानू सीने साफ करन दी प्यार और मुहब्बत ना रहन दी और खलूसे नीयत दे नाल एक दूजे दे वास्ते सीना साफ करन दी अल्लाह तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।